सो गाइस यार, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू दी न्यू व्लॉग। आज थोड़ा गले में दर्द है। रात को हुआ था और रात को तो बहुत ज़्यादा हो गया था, बट सुबह जागने के बाद थोड़ा बहुत कम हुआ है, बट बिल्कुल ठीक नहीं हुआ अभी भी। और मौसम की अगर बात की जाए तो इस एरिया में बादल है, इधर बादल नहीं है, साथ साथ हवा भी चल रही है। थोड़ी मतलब प्रॉपर ठंड वाली फील आ रही है, थोड़ी हवा जो है ना उसकी वजह से। अभी स्कूल जाना है, स्कूल का टाइम हो गया है और आज स्कूल वालों ने फ़ोटोज़ मांगी हुई है। मतलब घर पे पुरानी पड़ी हुई थी तो मैंने न्यू नहीं बनवाई, वही पुरानी जाके दूंगा। ये रही मेरी पुरानी फ़ोटो। इतना ज़्यादा फ़र्क तो नहीं है, अभी भी थोड़ा मतलब थोड़ा बहुत चेंजिंग तो होती रहती है। 2 साल पुरानी ये, जब मैं 8th क्लास में था। तो हाँ जी, अभी यूनिफॉर्म चेंज कर ली है और खाना भी नहीं खाया क्योंकि पानी भी पियो ना तो ऐसा लगता है कि किसी कोल्ड ड्रिंक में सोडा डाल के पी रहा हूँ, इतना खारा। तो लोग सोच रहे होंगे कि ड्रामा कर रही है। भाई ड्रामे वाली बात नहीं है, ये अल्लाह ताला की नियामत है, तो इसके साथ मजाक नहीं करते। मेरा गला ख़राब है। मतलब वैसे बंद एक तो होता है ना, दूसरा जो बंद हो जाता है जिससे आवाज़ नहीं निकली। मेरी आवाज़ निकलती है बट दर्द होता है बोलने, यूँ ही बोलता हूँ, इतना सारे गले में पेन होता है। तो अभी चलते हैं, हमारे भाई उनके घर उधर ही है, बट बस थोड़े थोड़े एरिया में है तो ये भी हट जाएगी। व्लॉगिंग कर रहा है बंदा। अबे बोल। Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget, but you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? तो हाँ जी, अभी ये चैनल भी आतिफ भाई का है, मोबाइल भी आतिफ भाई का है, माइक भी आतिफ भाई का है। गाल का मैं क्या बात है जी, ये जो चीज़ है ये बिल्कुल किसी काम की नहीं है। ये है सिर्फ और सिर्फ बंदे को जो है ना झटका देने के लिए। ये जो इसका आगे से मुंह बाहर आया हुआ, इसको बाहर जो है ना खींचेगा तो जो है ना दूसरे बंदे को करंट लगेगा। इन तीनों के साथ ये काम हो चुका है। अभी नीचे लड़के खेल रहे हैं क्रिकेट, तो उनके साथ भी करेंगे। क्या यार ये चक्कर है। राशन में काट देंगे ऐसे से ठीक है काट छो ठीक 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 हां ना ठीक है काट देंगे जीते नहीं बता करो ठीक ग्राउंड लाइट ना ट्रेनिंग आज मैं आपको ग्राउंड लाइट आई हां ऐसे ही मैं कर दई वो अगली चुटानो दी ग्राउंड लाइट आई इजे पोड़ा चिकनी चुटानो नहीं उन्हें चुटानो ग्राउंड लाइट आई इजे पोड़ा मैं आपको आज की दे ओ चोन साहब से काट अब हटा वो तो यार ना फ्रंट लगता है खाली करंट लगता Why do I love the touch but never love the feeling? कार काट दो तुम उसने बेईमानी करा गया ना लाइक करना सब्सक्राइब करना शेयर करना कमेंट करना बोल क्यों नहीं सकते।